السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللہ تبارك وتعالى ہم سب کے روزے قبول فرمائے تراوی قبول فرمائے تلاوت قبول فرمائے بہت سے اہل ایمان عمرے پر ہیں مدینہ ہیں اللہ ان سب کی حاضری قبول فرمائے آج ایک آیت آپ کے سامنے پیش کرنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بأن لهم الجنة اللہ تعالیٰ نے بے شک اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے جان اور مال کو خریدا ہے قیمت کیا لگائی ہے ساری جنت اللہ اکبر اگر میں آپ سے کہوں کہ یہ صوفہ 10 کروڑ کا ہے تو آپ کہو گے نہیں مولوی صاحب آپ غلط کہہ رہے ہیں پھر میں اس کو اس کی جو یہ بازو اس کا اٹھاؤں تو اس کے نیچے ایک انڈے کے برابر ہیرا پڑا ہو تو پھر آپ کہیں گے ہاں بھائی واقعی یہ ہیرا تو 10 کروڑ سے بھی زیادہ ہے تو اللہ جنت ایک تو جنت کا ہمیں پتہ کوئی نہیں اس لیے تو ہم دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور اسی کو جنت بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یہ نہیں بن سکتی اسے اللہ نے مٹانا ہے اسے توڑنا ہے ہمیں مارنا ہے سونے چاندی کا گھر بنا بھی لیا تو موت کا کیا کریں گے جنازہ تو اٹھ جائے گا اور جنت وہ ہے جس کے لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم و جنہ دوڑ لگاؤ میری مغفرت کی طرف اور میری جنت کی طرف میرے نبی کا فرمان ہے یہ ناخن آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ اس ناخن کے اوپر جنت میں سے کوئی چیز یہاں رکھ دو جو صرف اس کے برابر ہو تو زمین سے لے کر آسمان تک اس کی خوشبو پھیل جائے گی اور کائنات مہک اٹھے گی ساری کی ساری تو جنت کیا ہوگی تو اللہ نے میری آپ کی قیمت لگائی ہے جنت کہ ہم نے اہل ایمان کے مردوں عورتوں کو جنت کے بدلے خریدا ہے جنت قیمت ادا کی ہے اور انہیں خریدا ہے تو یہ اتنے قیمتی کیوں ہیں ان کا دل چیرو تو اس میں کائنات کی سب سے قیمتی دولت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وہ یہاں دل میں موجود ہے تو اس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی قیمت 7 زمین آسمان سے بھی زیادہ ہے جنت سے بھی زیادہ ہے لیکن کیا سب کو خریدا ہے نہیں سب کو نہیں خریدا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم جب جاتے ہیں دکان پر تو پسند کا مال چن کے ہم لیتے ہیں باقی چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا 9 باتیں جس مرد عورت میں ہوں گی میں اس کا خریدار ہوں اور میں نے اسے خرید لیا ان اللہ اشترا میں نے خرید لیا خریدوں گا نہیں خرید لیا وہ 9 صفات کیا ہیں التائبون توبہ کرنے والے ہوں پہلی صفت میں کتنی بڑی تسلی ہے کہ ان سے گناہ ہو سکتا ہے جن کو میں خرید رہا ہوں ان سے بھی گناہ ہو سکتا ہے کہ جب ان سے گناہ ہوگا تو وہ فوراً توبہ کر لیں گے التائبون میں بہت بڑی تسلی ہے کہ گناہ کرنے سے تعلق نہیں ٹوٹتا گناہ پہ باقی رہنے سے اور اکڑ جانے سے تعلق ٹوٹتا ہے بڑے سے بڑے گناہ ہوں اور آسمان کی چھت کو لگے ہوں اور ایک دفعہ کہو یا اللہ معاف کر تو اللہ فرماتا ہے جاؤ معاف کیا
तो पहली सिफत है अत्ताएबून, तौबा करने वाले। दूसरी है अलआबिदून, अल्लाह की इबादत करने वाले, अल्लाह के सामने सर झुकाने वाले। सिर्फ नमाज नहीं, 24 घंटे की ज़िंदगी उनकी अल्लाह उसके रसूल की मर्ज़ी के मुताबिक होती है। तीसरी सिफत क्या है अलहामिदून, हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, दुख हो या सुख हो उनकी ज़ुबान से या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह तेरा शुक्र है, अरबी में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो तीसरी सिफत है कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। चौथी सिफत है अस्साइहून, कि वो मेरे पैगाम को लेकर दुनिया में फिरते हैं, क्योंकि इस उम्मत को जो नबी मिले हैं उनके बाद कोई नबी नहीं, उनके बाद कोई शरीयत नहीं, उनके बाद कोई किसी किस्म की आसमानी किताब नहीं। तो अब इस उम्मत के ज़िम्मे है अस्साइहून, दुनिया में फिरना और लोगों को कहना भाइयों कलमा पढ़ लो और कामयाब हो जाओ, कलमा पढ़ लो कामयाब हो जाओ। जन्नत की चाबी ला इलाहा इल्लल्लाह है, इसके बग़ैर ये खुलेगा नहीं। अस्साइहून। पांचवी सिफत है अर्राकिऊन, कि वो रुकू करने वाले हैं। छठी सिफत है अस्साजिदून, सजदा करने वाले हैं। हर सिफत को एक एक दफ़ा अल्लाह बयान करेगा कर रहा है, और नमाज को दो लफ्ज़ों में बयान कर रहा है, रुकू करने वाले, सजदा करने वाले। आबिदून के अंदर भी नमाज आ गई, अर्राकिऊन में भी नमाज आ गई, अस्साजिदून में भी नमाज आ गई, कि नमाज मेरे नबी ने फरमाया दीन का सुतून है, जो इसको कायम रखेगा उसका दीन कायम है, जो इसे छोड़ देगा उसका दीन मिट जाएगा, मिट जाएगा। तो सातवीं सिफत बताई अल-आमिरून बिल-मारूफ, भलाइयों को फैलाने वाले। आठवीं बताई वन्नाहून अलिल मुनकर, बुराइयों से रोकने वाले, जो तबलीग वाले ये काम कर रहे हैं, घर घर जा के दर दर जा कर अल्लाह का पैगाम सुनाते हैं, नेकियों की रगबत दिलाते हैं, बुराइयों से बचने की तरगीब देते हैं। तो मेरी ज़िंदगी तबलीग में गुजरी अल्लाह के फ़ल व करम से, 80 से ज़्यादा मुल्कों में अल्लाह ने मुझे फिराया, तो इसी पैगाम को लेकर हम फिरे। और नौवीं सिफत क्या है वल्हाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह, और अल्लाह की शरीयत की हिफाजत करने वाले, अल्लाह की बाउंड्री के अंदर रहने वाले, उसको क्रॉस नहीं करते। वल्हाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह, अल्लाह ने जो हद बंदी कर दी है उसके हिफाजत करते हैं, उससे आगे नहीं जाते, उससे ऊपर नहीं जाते, उससे पीछे रहते हैं। वह बशरुल मोमिनीन, और अल्लाह फरमा रहा है कि इन नौ सिफत वालों को मेरी तरफ से बशारत दे दो। मैं ये दोबारा कह देता हूँ, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐ ईमान वालों, तुम बड़े कीमती लोग हो, मैंने तुम्हें ख़रीद लिया है, तुम्हारी जान को भी और तुम्हारे माल को भी। कीमत क्या लगाई है या अल्लाह? जन्नत, जिसकी कोई कीमत लगा ही नहीं सकता। जन्नत ऐसी कीमती चीज़ है, जहाँ अल्लाह का दीदार होगा, जहाँ अल्लाह से हम कलाम होंगे, जहाँ नबियों का दीदार होगा, आखिरी नबी का दीदार होगा, जहाँ हमेशा की ज़िंदगी होगी, मौत से पाक होगी, दुख गम से पाक होगी, पेशाब पखाने से पाक होगी, बुढ़ापे से पाक होगी, लड़ाई झगड़े से पाक होगी, खुशियाँ ही खुशियाँ, खुशियाँ ही खुशियाँ। तो मेरा अल्लाह कह रहा है जन्नत तुम्हारी कीमत है और तुम्हारा जान माल मेरा है, इसमें तुम नौ काम करोगे
तो मैं तुम्हें जन्नत के बदले ख़रीद लूँगा और जन्नत की चाबी तुम्हारे लिए खुल जाएगी। जन्नत की चाबी से मेरे नबी सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा खुलवाएंगे तो तुम्हारे लिए जन्नत का दरवाज़ा खुल जाएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह ये पासपोर्ट है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ये वीज़ा है। इन दो के बग़ैर जन्नत में कोई नहीं जा सकता है। तो वो नौ सिफात क्या हैं? अत्ताइबून, पहली सिफत तौबा करते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी तसल्ली है कि गुनाह होता है फिर वो तौबा करते हैं तो अल्लाह इसको भी ख़रीद चुका है। गुनाह करके तौबा ना करे और कहे अल्लाह आप पे बख्शेगा तो फिर तो शिमर और हुसैन का झगड़ा ही कोई नहीं है। दोनों ने एक ही कुर्सी पर बैठना है तो फिर तो सारी शरीयत ही गिर गई। अत्ताइबून, तौबा करने वाले, कितना ही बड़ा गुनाह हो या अल्लाह माफ़ कर दे, अल्लाह कहता जाओ माफ़ किया। अलआबिदून, अल्लाह की बंदगी करने वाले, जिसमें नमाज सबसे ऊपर है और अब रोज़ा चल रहा है, हज है, ज़कात है, नवाफिल हैं। अलहामिदून, हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले। अस्साइहून, अल्लाह के पैगाम को लेकर दुनिया में फिरने वाले। अर्राकिऊन, अल्लाह की बारगाह में रुकू करने वाले। अस्साजिदून, अल्लाह की बारगाह में सजदा करने वाले। अलआमरून बिलमारूफ, भलाइयों की दावत देने वाले। वन्नाहून अनिल मुनकर, बुराइयों से रोकने वाले। वलहाफिज़ून अलहुदूदिल्लाह, और अल्लाह की शरीयत की हिफाजत करने वाले। अल्लाह ताला ने हुदूद बना दी हैं, ये कुर्सी एक ये हद है, एक ये हद है, इसके दरमियान बैठूंगा तो मैं आराम से बैठूंगा, इसको क्रॉस करूंगा या इधर गिर जाऊंगा या इधर गिर जाऊंगा। तो इन नौ चीज़ों के साथ हम इतने कीमती बन जाते हैं कि हमारी कीमत कायनात नहीं बन सकती। सातों ज़मीन, आसमान, सारी गैलेक्सीज, सारे सोना चांदी, ये हम सस्ते हैं और इन नौ सिफतों वाले मर्द औरत महंगे हैं। इनकी कीमत जन्नत है जो हमेशा के लिए रहेंगे। मौत छोड़ नींद भी नहीं आएगी, सोना भी नहीं होगा, हर वक्त जागते होंगे। तो भाई बहनों, ये थोड़ी सी ज़िंदगी है, इसको अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक गुजार दें तो हमेशा की ज़िंदगी अल्लाह ताला हमारी मर्ज़ी के मुताबिक कर देगा, हमेशा की खुशियां हमारे मुकद्दर कर देगा। और ये कोई बड़ी बातें नहीं हैं, मैं तीसरी दफ़ा दोहराता हूँ। अत्ताइबून, ये पहले में ही इतनी तसल्ली है, तौबा करने वाले, गुनाह हुआ या अल्लाह माफ़ी दे दे, अल्लाह कहता जाओ माफ़ कर दे। अलआबिदून, इबादत करने वाले। अलहामिदून, अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले। अस्साइहून, अल्लाह के नाम को लेकर फिरने वाले। अर्राकिऊन, अल्लाह की बारगाह में रुकू करने वाले। अस्साजिदून, अल्लाह की बारगाह में सजदा करने वाले। अलआमरून बिलमारूफ, अल्लाह की बारगाह में अल्लाह के नेकियों की तरफ बुलाने वाले। वन्नाहून अनिल मुनकर, और बुराइयों से रोकने वाले। वलहाफिज़ून अलहुदूदिल्लाह, और अल्लाह की हदूद की, अल्लाह की शरीयत की हिफाजत करने वाले। वबशरुल मोमिनीन, अल्लाह ने कहा ज़िंदगी में ही जन्नत की बशारत ले लो। तो भाई बहनों, अगर हमारे अंदर कोई कमी कोताही है तो हम तौबा कर लें, हम अल्लाह से माफ़ी मांग लें, तुम्हारे सारे इंशाल्लाह माफ़ हो जाएंगे और अल्लाह हमसे राज़ी हो जाएगा। और मौत एक खूबसूरत पैगाम है, अगर ये नौ बातें हम कर लें तो मौत एक खूबसूरत पैगाम है
आप अपने असली घर में पहुंच जाएंगे। आपको पता है ना, दुनिया में आदम अलैहिस्सलाम को उतारा गया था उनके दाना खाने की वजह से। तो गोया कि ये एक तरह की जन्नत से देश निकाला था कि घर तो तुम्हारा जन्नत है, अब जाओ दुनिया में और वहाँ मैं तुम्हारा इम्तिहान लूँगा, पास हो गए तो वापस तुम्हारे घर में पहुँचा दूँगा जहाँ हमेशा रहोगे, कभी ना मरोगे। और ये 9 काम हैं, इनमें कभी कोई कमी हो जाए तो अल्लाह से माफ़ी मांगनी है, फिर लग जाना है, फिर लग जाना है, करते रहेंगे करते रहेंगे। जब मौत आएगी और ये पर्दा हटेगा तो सारी जन्नत खुल जाएगी। तो फिर वो कहेगा जल्दी ले चलो। अल्लाह हम सबको इस पे अमल की तौफीक नसीब फरमाए।